हेलो मित्रों, कैसे हो आप? उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छा हूँ। आज मैं आपको विजिट करवा रहा हूँ हमारी एक 800 प्लस HP की साइट जो चल रही है, क्लासरूम जिसमें है सारे इंडोर और नीचे ऑफिसेज है। जिसमें हमने इंडोर्स प्लान किए हैं वो 4 वे के सीट 1 वे और हाई वॉल इंडोर प्लान किए हैं सारे। साथ में क्लासरूम में TFA भी हमने दिया है जो फ्रेश एयर के काम आता है। ये मेरे सामने आप देख पा रहे हो, पीछे ये कैसेट लगे हुए हैं। एक क्लासरूम में 3 कैसेट है, 4 कैसेट है, किसी बड़े में किसी में 2 कैसेट है। टोटल प्रोजेक्ट में आपको इस वीडियो में मैं दिखाऊंगा, जिसमें पाइपिंग का वर्क हमने कैसा किया है हमारी टीम ने, और इंडोर भी हमने लगाए हैं। फिनिशिंग का काम है, कुछ टेक्निकल होगा वो भी आपको मैं बताऊँगा। सो कंटिन्यू वीडियो को देखते रहे।